अस्सलामुअलैकुम गाइज़, मेरा नाम है फ़ारूक और आप देख रहे हैं फ़ारूक टिप्स एंड ट्रिक्स। गाइज़, आज की इस वीडियो में हम होम थिएटर को रिपेयर करेंगे और ये होम थिएटर हमारा कम्प्लीटली डेड है। ये इसका फ्रंट बोर्ड है और इसके जो तीनों पोटेंशियोमीटर्स हैं, तीनों पोटेंशियोमीटर्स जो से हैं वो ख़राब हैं। इसकी MP3 किट है, कम्प्लीटली डेड है। इस किट का जो मेन IC है ये डैमेज हो चुका है और अगर हम इसको ऑन करवाते हैं तो बहुत ज़्यादा हीट प्रोड्यूस आती है, लाइट भी ऑन नहीं होती, किट भी ऑन नहीं होती। ये भी हमारी डैमेज हो चुकी है। इसके तीनों के तीनों पोटेंशियोमीटर चेंज होंगे। इसका जो मदरबोर्ड है इसको भी देखना पड़ेगा कि इसमें किसी किस्म का कोई इशू तो नहीं है। अगर हम बात इसके बेसर की करें तो इसका बेसर भी डैमेज है, क्योंकि जैसे ही साउंड प्रोड्यूस होता है तो इसका बेसर प्रॉपरली बेस नहीं देता, बल्कि कोयल की टच होने की साउंड आती है, प्रॉपर बेस नहीं आती। तो हम इन सारे फॉल्ट्स को अभी ट्रबल शूट करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बेसर को रिपेयर करेंगे। गाइज, हमने बेसर को एम्पलीफायर के साथ कनेक्ट कर दिया। अब हम सॉन्ग को प्ले करेंगे। आपको डिस्टॉर्शन फील हो रही है, फटपन की आवाज़। गाइस, अब हम इस डिस्टॉर्शन को रिमूव करेंगे। अगर आप इसका इंटरनल स्ट्रक्चर देखें तो इस पॉइंट से जो वायर्स हैं वो यहाँ पर आ रही हैं, लेकिन जो इस पॉइंट से वायर यहाँ पर आ रही है इसकी लगता है सोल्डिंग प्रॉपरली नहीं है, जिसकी वजह से हमें डिस्टॉर्शन फील हो रही है। जो ये वायर है यहाँ पर आ रही है ये ओके है, इस वायर की वजह से डिस्टॉर्शन आ रही है, तब हम इसको रिमूव करेंगे। हमने काव्य को फुल हीट पे कर दिया। अब हम यहाँ पर सोल्डिंग करेंगे। सोल्डरिंग का मकसद ये कि जो अगर वायर है प्रॉपरली फिट नहीं बैठी तो फिट बैठ जाए। और अब हम सॉन्ग को दोबारा रिप्ले करने लगे हैं। गाइस, आप देख सकते हैं अभी भी डिस्टॉर्शन बहुत ज़्यादा आ रही है। अब हम इस पॉइंट पर एक एक्सटर्नल वायर को सोल्ड करेंगे। गाइस, हमारी वायर जोन सी है वो सोल्ड हो चुकी है। गाइस, अभी भी फटपन की आवाज़ आ रही है। गाइस, जैसे ही हमने इस वायर को एक्सटर्नली लगाया तो हमारी साउंड की डिस्टॉर्शन ख़त्म हो चुकी है। हमने वायर एक्सटर्नली लगाई है तो हमारी डिस्टॉर्शन अब नहीं हो रही। जैसे हमने वायर को उतार दिया है तो हमारी डिस्टॉर्शन फिर से शुरू हो चुकी है। इसका मतलब है कि यह वायर जो सी है कोयल की, वो हमारी नीचे वाली वायर के साथ प्रॉपरली एडजस्ट नहीं है। हमने कोयल की वायर को, जो नीचे से वायर आ रही है, इन दोनों को अच्छी तरह से सोल्ड करवाना है, फिर हमारी जो ये प्रॉब्लम है ख़त्म हो जाएगी। गाइस, हमने इस पॉइंट को सोल्डिंग से क्लियर करवा दी है। ये हमारी कोयल की वायर है और ये हमारी मेन वायर है जो नीचे से आ रही है। और अब हमने इस जगह को कम्प्लीटली क्लीन कर लेना है सोल्डिंग आयरन से। गाइस, जो हमारी कोयल की वायर है वो ऑलरेडी बहुत छोटी है, तो वो तिल्ले की वायर के गिर्द हम घुमा नहीं सकते, तो हम इसकी डायरेक्ट सोल्डिंग कर देंगे। ज़्यादा सोल्डर यूज़ करेंगे ताकि जो हमारी वायर है वो अच्छी तरह से ग्रिप हो जाए।
गाइज हमारी सोल्डरिंग का प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसकी टेस्टिंग करेंगे बिल्कुल लाइट से टेस्टिंग करने के बाद हमने इसके ऊपर ग्लू कर देनी और इसको छोड़ देना है कम्प्लीटली 6 आवर्स के लिए। तो अब हम इसकी बिल्कुल लाइट से टेस्टिंग कर लेते हैं। गाइज हमने इसको रीटेस्ट किया, हमारा मसला हल नहीं हुआ और अब हमें इसकी जो तीले की वायर है उसको रिमूव करना होगा, क्योंकि जो उसकी वायर है वो प्रॉपरली वोल्टेज को आगे पास नहीं कर रही, जिसकी वजह से हमारा जो साउंड है वो सेफ प्रोड्यूस नहीं हो रहा। तो अब हम इसके तीले की वायर को बाहर निकाल लेते हैं और इसकी जगह न्यू वायर को इंसर्ट करवाते हैं। गाइज हमने वायर को बाहर निकलवा ली है और अब हम यहाँ पर न्यू वायर को इंसर्ट करवाएंगे। गाइज अब हम तिले की वायर को बेसर के अंदर इंसर्ट करवाने लगे और हमने दोनों पॉइंट्स को क्लियर कर लिया। ये हमारा पॉइंट 1 है जो हमने क्लियर करवाया है, ये हमारा पॉइंट 2 है जो हमने क्लियर करवाया और अब हम वायर को पास आउट करवाएंगे। गाइज हमारी वायर जो है वो पास हो चुकी है। पॉइंट 1 से हमने पास करवाई है और पॉइंट 2 पर हमारी जो वायर है वो बाहर आ चुकी है। अब हम इसकी सोल्डिंग कर देंगे। सबसे पहले हम इस पॉइंट की सोल्डिंग करेंगे पॉइंट 2 की। गाइज हमने पॉइंट 2 की सोल्डिंग कर दी है और अब हम वायर को कट कर लेंगे। वायर की कटिंग के बाद हमने कोयल की वायर को इसके साथ सोल्ड कर देना है। गाइस हमारी सोल्डिंग कंप्लीट हो चुकी है और हमारा जो स्पीकर है वो कम्प्लीटली रेडी हो चुका है और अब हम दोबारा इसकी टेस्टिंग करेंगे। तिल्ले की वायर हमने चेंज कर दी और अब इसका जो साउंड है वो क्लियर हो गया। गाइस हमारा जो साउंड है क्लियर हो चुका है और अब हम ग्लू को अप्लाई करवाएंगे। गाइस अब हम ग्लू का प्रोसेस स्टार्ट करने लगे हैं। गाइस हमने ग्लू को अप्लाई करवा दिया और अब हम इसको तकरीबन 6 आवर्स के लिए छोड़ देंगे और इसको फिर दोबारा हम रीटेस्ट करेंगे। गाइस हमने जो इसके ऊपर ग्लू को अप्लाई करवाया था वो खुश्क हो चुकी है और अब जो ये दब है हम इसको रिमूव करेंगे। सबसे पहले हमें एक सुई चाहिए। सुई को आपने इसके अंदर इंसर्ट करवाना है। इंसर्ट करवाने के बाद आपने इसको ऊपर को पुल करना है। जैसे ही आप इसको ऊपर को पुल करेंगे तो इसका जो सा डब्बा खत्म हो जाएगा। गाइज आप देख सकते हैं जो इसके कैप के अंदर दब थी वो हमने खत्म कर दी है और अब हम बेसर की फाइनल टेस्टिंग करेंगे। गाइज हम अपने बेसर को इस एम्पलीफायर पर टेस्ट कर रहे हैं। इस एम्पलीफायर को मैंने खुद मैन्युफैक्चर किया और उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन, आप उस पर क्लिक करके तो मेरी वो वीडियो वॉच कर सकते हैं। सब वूफर रिपेयरिंग का पार्ट 2 डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा, आप उस पर क्लिक करके तो वो वीडियो वॉच कर सकेंगे। हमने बेसर को एम्पलीफायर के साथ अगेन रिकनेक्ट कर दिया है। गाइज आपने देख लिया कि हमारी जो बेसर के अंदर पहले जो साउंड था चिट चिट का वो खत्म हो चुका है और हमारा बेसर कम्प्लीटली रेडी हो चुका है। आप इस सिंपल ट्रिक को यूज करके अपने बेसर को रिपेयर कर सकते हैं। आई होप गाइज आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो का लिंक अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।